नाजरीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं गिसबोर्न एयरपोर्ट न्यूजीलैंड के नॉर्थ आइलैंड के पास मौजूद है। यह दुनिया का एकमात्र ऐसा एयरपोर्ट है जिस एयरपोर्ट पर हवाई जहाज के साथ साथ ट्रेन भी चलती है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल इस एयरपोर्ट के रनवे पर बीचों बीच से ट्रेन पटरी गुजरती है। इतना ही नहीं, यहाँ सबसे पहले ट्रेन को गुजरने की इजाजत है, उसके बाद ही प्लेन उड़ान भरती है। इस वीडियो से पहले ये फैक्ट आप जानते थे तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें।